नमस्ते और स्वागत है सभी के फेवरेट हर्ब वॉलनेस हेल्थ केयर स्वागत में। को आज हम आपको सूखी खांसी के घर के इलाज के बारे में बताएंगे। सूखी खांसी का इलाज घर पर ही किया जा सकता है। ये कुछ आसान घरेलू उपाय हैं। तुलसी का काढ़ा। तुलसी के पत्ते को पानी में उबाल कर काढ़ा बना लें। इसमें शहद और नींबू मिलाकर पिए। तुलसी के काढ़ा से खांसी में राहत मिलती है और इम्यूनिटी भी बढ़ती है। हल्दी और दूध। दूध में हल्दी मिलाकर पिए। हल्दी के एंटीवायरल गुण खांसी को कम करने में सहायक होते हैं और दूध शरीर को पोषण देता है। शहद और लहसुन का सेवन। शहद में लहसुन का रस मिलाकर पिए। लहसुन के एंटी माइक्रोबियल गुण खांसी को कम करने में सहायक होते हैं। आप अदरक को चाय या काढ़े के में मिलाकर पी सकती हैं। आप आधा चम्मच अदरक का पाउडर भी 1 कप गर्म पानी में मिलाकर दिन में 3 बार ले सकती हैं। 1 बड़ा चम्मच अदरक का रस और शहद मिलाएं और इसे दिन में 2 बार लें। स्टीम इन्हेलेशन। गर्म पानी में अजवाइन और पुदीना डालकर स्टीम इन्हेल करें। ये गले के कफ को निकलता है और सांस लेने में आसानी देता है। इन घरेलू उपायों को नियमित रूप से इस्तेमाल करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है और स्वस्थ भी बना रहता है।